स्त्री और पुरुष का ये कर्तव्य है कि यदि विवाह हो तो एक गुणवान संतान जरूर हो। श्रेष्ठ संतान को माता पिता जन्म दे, इसलिए विवाह होता है। विवाह इसलिए नहीं होता है कि जैसे तैसे कल्लू पिल्लू को जन्म दे दिए, आपके संपत्ति का हिस्सेदार हो गया। संतान इसलिए जरूरी है कि वो भक्त हो। संतान इसलिए जरूरी है कि आपके ना रहने के बाद आपको पुम नामक नरक से जो पार करे, इसलिए संतान की आवश्यकता है। संपत्ति के बंटवारे के लिए बेटे की जरूरत नहीं है। संपत्ति तो किसी को दान कर दो, संपत्ति लेने के लिए कोई भी नहीं मना करेगा। और कोई व्यक्ति ये भी नहीं कहेगा कि कल दे देना, आज मुहूर्त नहीं है। अभी किसी को रास्ते चलते कहो कि हमारी संपत्ति है, 10 बीघे खेत है, ट्रैक्टर है, घर है, वहां दुकान है, वो ले लो, वो ये नहीं कहेगा कल दे देना। वो कहेगा ठीक है भैया अभी चलो, अभी एफिडेविट में लिख दो। तो संपत्ति के लिए संतान की आवश्यकता नहीं है, पुत्र की आवश्यकता सिर्फ है। तो एक काम के लिए पुम त्रायते इति पुत्रः, जो पुम नामक नरक से तार दे। पर तारेगा कौन? जो भगवान का भक्त होगा।